अस्सलाम वालेकुम। ये PL/1000 हमारे पास ना रिपेयरिंग के लिए आए थे 2 पीस। तो ये हमने रिपेयर करके अब यानी कि आफ्टर रिपेयरिंग टेस्टिंग करवा रहे हैं। ये कंक्रीट बैचिंग प्लांट का ऑटोमेशन के लिए जो कंट्रोलर इस्तेमाल होता है ना, ये वो वाले हैं PL/1000। तो ये हम रिपेयर करते हैं, इसकी कैलिब्रेशन भी करते हैं। तो ये रिपेयर करने के बाद यानी कि कस्टमर को जो है ना वो टेस्ट करवा रहे हैं। और अगर आपने भी अपने यानी कि असफाल्ट बैचिंग प्लांट या कंक्रीट प्लांट के कंट्रोलर या ऑटोमेशन में कोई फॉल्ट हो तो रिपेयर करवाना हो तो आप हमसे रब्ता कर सकते हैं। नंबर नीचे मेंशन किया हुआ है। टेक्नो पार्क ब्रांच रोड पे हमारी शॉप है, टेक्नो पार्क के नाम से।